अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है हुंजा वादी का खौफनाक सफ़र। हुंजा वादी पाकिस्तान के शुमाली इलाके में वाक़े एक जन्नत नज़ीर वादी है, जो अपनी कुदरती खूबसूरती और बुलंदोबाला पहाड़ों के लिए मशहूर है। ये वादी अपने हसीन मंजर, सरसब्ज दरख्तों और बुलंद बर्फ पोश पहाड़ों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। लेकिन इस खूबसूरती के पीछे एक ऐसी ताकत छिपी हुई थी जिसका सामना चंद लोगों ने किया था, और वो जानते थे कि कुछ जगहों पर खूबसूरती के पीछे एक खौफनाक हकीकत छिपी होती है। ये कहानी एक गिरोह की है जो हुंजा वादी के जंगलात में कैंपिंग के दौरान एक ऐसी हकीकत का सामना करते हैं जिससे इनकी रूह तक कांप उठती है। ये कहानी 5 दोस्तों की है जो हमेशा नई जगहों की सैर करने के शौकीन थे। एक दिन उन्होंने हुंजा वादी में कैंपिंग करने का फैसला किया। इनमें अली, ज़ैनब, इरम, शहजाद और फरीहा शामिल थी। ये पांचों जवान दोस्त इस बात के लिए तैयार थे कि वादी के दूर दराज इलाकों की सैर करें और कुदरत के करीब जाकर इसकी खूबसूरती से लुत्फ़ अंदोज़ हों। गिरोह की सफ़र की इब्तिदा एक खूबसूरत मौसम सरमा की शाम को हुई। उन्होंने अपने सामान में टेंट, खाने पीने की अशिया, पानी और दीगर ज़रूरी सामान डाला। जैसे ही वो इस्लामाबाद से रवाना हुए, इनके चेहरों पर खुशी और जोश का तासुर था। रास्ते में पहाड़ों की बुलंदियां, नीले आसमान का हसीन मंजर और गुजरने वाले खूबसूरत दरख्त इनके दिलों में खुशी की लहर दौड़ाते जा रहे थे। चंद घंटों बाद वो हुंजा वादी के करीब पहुंच गए। यहाँ का मंजर बहुत दिलकश था। पहाड़ों के दरमियान सरसब्ज वादियों में एक खूबसूरत झील थी जिसका पानी नीला और शफाफ था। इन सब ने फौरन फैसला किया कि वो इस जगह की सैर करेंगे और रात गुजारने के लिए एक पुरसकून जगह मुंतखब करेंगे। गिरोह ने एक खूबसूरत खुले इलाके में अपना कैंप नस्ब करने का फैसला किया। इस जगह के इर्द गिर्द बुलंद दरख्तों की कतारें और पहाड़ों की बुलंदियां थीं। ये मंजर इतना दिलकश था कि वो सब इससे महजूज हो गए। सब ने मिलकर टेंट लगा लिया, आग जलाई और खाना तैयार किया। वो सब आग के इर्द गिर्द बैठ गए और बातें करने लगे। इनके दरमियान हंसी मजाक और खूबसूरत यादें साझी हो रही थीं। लेकिन जैसे ही रात का अंधेरा बढ़ा, एक पुरअसरार माहौल ने पूरे इलाके को घेर लिया। दरख्तों के दरमियान सरसराहट की आवाज़ें सुनाई देने लगीं और हवा में अजीब सी टूट फूट की आवाज़ें आने लगीं। अली ने कहा, शायद ये दरख्तों की हरकत है। कुछ नहीं, लेकिन इसके चेहरे पर भी हल्की सी परेशानी थी। रात का वक्त आ चुका था और सब लोग आराम करने के लिए अपने अपने टेंट में जा चुके थे। अचानक फरीहा ने एक खौफनाक आवाज़ सुनी जो दूर दरख्तों के नीचे से आई थी। ये आवाज़ इंसान की नहीं बल्कि कुछ और थी। फरीहा की नज़रें खौफ से फैल गईं। इसने फौरन अपने दोस्तों को जगाया। ये क्या आवाज़ है? इसने धीमी आवाज़ में कहा। कुछ नहीं, बस हवा की आवाज़ होगी, शहजाद ने बेजारी से कहा, मगर इसकी आवाज़ में कुछ घबराहट थी। नहीं, कुछ तो है, ज़ैनब ने कहा। ये आवाज़ इंसान की नहीं, ये किसी और चीज़ की है। ये आवाज़ जैसे जैसे करीब आती गई, वैसे वैसे इन सब का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। आवाज़ों में कुछ गमगीन और बेचैन करने वाली बात थी, जैसे कोई इंसान बिलक रहा हो या फिर पुकार रहा हो। इस आवाज़ ने इनके दिलों में एक अजीब सा खौफ पैदा कर दिया था। इन सब ने फैसला किया कि वो बाहर जाकर देखेंगे ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। वो सब बाहर निकले और दरख्तों के दरमियान आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे। रात का अंधेरा इतना गहरा था कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। बस एक हल्की चांदनी थी जो दरख्तों की टहनियों में से आ रही थी। फिर अचानक इरम ने दरख्तों के नीचे एक साया देखा जो बहुत तेज और अजीब हरकत कर रहा था। ये शक्ल इंसान की नहीं थी, बल्कि ये कुछ और ही लग रहा था। ये क्या है? फरीहा ने खौफ से सवाल किया और इसकी आवाज़ में लर्जिश थी। हमें फौरन वापस जाना चाहिए, ये कुछ ठीक नहीं है, अली ने कहा, और सब तेज कदमों से वापस कैंप की तरफ बढ़ने लगे। वो जैसे ही वापस कैंप तक पहुंचे, इनका सामान बिखरा हुआ था। टेंट में हल्की सी बेतरतीबी थी, जैसे किसी ने इन्हें छुआ हो। अचानक एक तेज हवा का झोंका आया और इन दरख्तों से एक खौफनाक आवाज़ आई। वो आवाज़ दोबारा आई और इस बार इसमें एक गमगीन सी गुड़गुड़ाहट थी। फिर वही साया दरख्तों के दरमियान से नमूदार हुआ, लेकिन इस बार ये ज़्यादा करीब था और इसकी आंखों में एक खौफनाक सुर्ख रोशनी चमक रही थी। ये
یہ کیا ہے؟ ارم نے بے خوف ہو کر کہا، لیکن اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ زینب نے بتایا کہ مقامی لوگ ہمیشہ اس جگہ کے بارے میں ایک خوفناک کہانی سناتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ وادی ایک قدیم جادوگر کی سرزمین تھی جو اپنی طاقت کو بڑھانے کے لیے شیطانی جادو استعمال کرتا تھا۔ اس جادوگر نے اپنی موت کے بعد اپنی روحوں کو آزاد کر دیا تھا اور اب وہ روحیں ان جنگلات میں بھٹک رہی تھیں۔ یہی وہ مخلوقات ہیں جو ان کے سامنے آئی تھیں۔ ہم یہاں سے فوراً نکلنا چاہتے ہیں، نہیں تو ہمیں کچھ ہو سکتا ہے، علی نے کہا، اور اس کے چہرے پر خوف کا تاثر تھا۔ اسی لمحے ایک بوڑھا شخص ان کے سامنے آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی اور حکمت تھی، جیسے وہ کسی اور زمانے کا آدمی ہو۔ اس بوڑھے شخص نے کہا، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ گروہ نے خوف کے عالم میں اس سے کہا کہ وہ یہاں کیمپنگ کے لیے آئے تھے اور ایک خوفناک مخلوق کا سامنا کر رہے تھے۔ بوڑھے شخص نے خاموشی سے ان کی بات سنی اور کہا، یہ مخلوق تمہارے قابو سے باہر ہے، لیکن میں تمہیں بچا سکتا ہوں۔ بوڑھے شخص نے ایک قدیم زبان میں کچھ کلمات ادا کیے اور ایک خاص حرکت کی۔ اس کے بعد سیاہ مخلوق غائب ہو گئی اور پورا ماحول پرسکون ہو گیا۔ درختوں کی سرسراہٹ اور ہوا کا شور بند ہو گیا اور سب کچھ ساکت ہو گیا۔ گروہ نے بوڑھے شخص کا شکریہ ادا کیا اور اس کے ساتھ واپس اپنے کیمپ کی طرف روانہ ہو گیا۔ جیسے ہی وہ واپس پہنچے، پورا منزل بدل چکا تھا۔ جنگل کا ماحول بالکل پرسکون ہو گیا تھا اور کوئی خوفناک مخلوق نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ سب جان چکے تھے کہ انہوں نے جو کچھ دیکھا تھا وہ حقیقت تھا۔ ہنزا وادی کے ان جنگلات میں ایک خرافاتی حقیقت چھپی ہوئی تھی جس سے بچنا ناممکن تھا۔ گروہ نے فیصلہ کیا کہ وہ اس خوفناک تجربے کے بعد فوراً واپس اپنے گھروں کی طرف روانہ ہوں گے، اور جب وہ واپس اپنے گھروں کو روانہ ہوئے تو ان کے ذہن میں ایک ہی سوال باقی تھا، کیا وہ جو کچھ بھی دیکھ چکے تھے وہ حقیقت تھی یا صرف ایک خوفناک خواب؟ لیکن ایک بات وہ جان چکے تھے کہ ہنزا وادی کا یہ تجربہ ان کی زندگی کا ناقابل فراموش واقعہ بن چکا تھا۔